मूंगफली में तो बादाम, काजू, पिस्ता और अखरोट इन सब से ज़्यादा प्रोटीन होता है और कॉस्ट इन सब से कम होती है, यानी कि 250 रुपए में किलो आसानी से मिल जाते हैं। और फायदे: कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है, मूड इम्प्रूव होता है, स्किन के लिए भी अच्छा होता है और आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसलिए जिसको मूंगफली से एलर्जी नहीं है, उनको तो वो कायदगी से लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और फॉलो करना मत भूलें।